दोस्तों, मेडिसिन हैकर चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे आयुर्वेदिक औषधि कष्ट दमन के बारे में। दोस्तों, ये कष्ट दमन जो सिर्फ है एक आयुर्वेदिक खांसी की दवा है और इसको बनाया गया है प्रभात फार्मेसी की द्वारा, और जो बहुत ही जानी मानी अच्छे प्रोडक्ट बनाती है और शुद्ध प्रोडक्ट है इनके। प्रभात फार्मेसी के आयुर्वेदिक के इनके प्रोडक्ट आते हैं। और इस जो 60 ml की ये जो बोतल है आप देख रहे हैं, इसका प्राइस है सिर्फ 40 रुपये। और इसमें बहुत सारी आयुर्वेदिक औषधियाँ उन्होंने जूस की हुई है। मुलट्ठी है, कंकरा है, शिरंगी है, बिरंगी है, बंसा है, कंथकरी है, दतूरा है, सोमलता है, बनक्शा है, बिदाना है, बंगरा है, गुजबन है, सतपदीना है, नीलगिरी आयल है, सुहागा शुद्ध है। इतने सारे आयुर्वेदिक प्रोडक्ट उन्होंने यूज़ किए हुए हैं। बहुत ही अच्छी आयुर्वेदिक औषधि है। अब मैं आपको बताता हूँ इस जो मेडिसिन का क्या क्या जूस है, किन किन रोगों में आप इसका जूस कर सकते हैं। दोस्तों, इसका जूस आप हर तरह की खांसी, चाहे वो बलगम वाली है, चाहे सूखी खांसी है, उसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। नज़ले में, जुकाम में, सांस संबंधी प्रॉब्लम में, फेफड़ों के रोगों में, हर प्रकार के श्वसन संबंधी रोगों में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। अब जानते हैं इसका डोजेस किस तरह देना है। दोस्तों, इसका जो आपने डोज लेना है, अगर अडल्ट है, कोई 18 साल से ऊपर है, तो उसको इसका 2 चम्मच दिन में सुबह ये खाना खाने के बाद, एक शाम को चाय पानी के बाद चम्मच ले सकते हैं। अगर 4 साल से छोटे बच्चों को इसका डोज ना दें, क्योंकि आयुर्वेदिक औषधि है, काफ़ी तेज़ इसका असर हो सकता है। 4 साल से जो ऊपर बच्चे हैं उनको आप 1 चम्मच का चौथा हिस्सा दे सकते हैं, और जो बच्चे 12 साल से ऊपर है उनको आप आधा चम्मच गर्म पानी के साथ इसका सेवन करा सकते हैं। बहुत अच्छी मेडिकल औषधि है और खांसी की दवा है। अच्छे प्रोडक्ट उन्होंने यूज़ किए हैं कष्ट दमन में। मुझे आशा है कि आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक का बटन जरूर दबाएं। धन्यवाद।